दोस्तों नमस्कार। आज हम जन कल्याण के लिए सर्दी खांसी जुकाम को ठीक करने वाला एक बहुत ही सरल घरेलू रामबाण नुस्खा बताएंगे। सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम को बहुत जल्दी ठीक करने में इस घरेलू नुस्खे का बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है। सर्दी खांसी जुकाम की समस्या को ठीक करने के लिए थोड़ा सा अदरक का रस लेकर इसमें बराबर मात्रा में पान का रस मिलाकर गर्म कर लें। फिर गुनगुना होने पर 1 चम्मच रस में शहद मिलाकर पीने से सर्दी खांसी जुकाम में जल्दी आराम आ जाता है। इस घरेलू नुस्खे का दिन में 2 बार प्रयोग किया जा सकता है। हरिओम तत्सत।